गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, वेलकम टू क्लास वन कंप्यूटर्स. चिल्ड्रन, दिस इज़ आवर कंप्यूटर बुक, आईटी प्लैनेट, माय बिट्स एंड बाइट्स, कंप्यूटर सीरीज वन. सो चिल्ड्रन, इन आवर प्रीवियस वीडियो वी वर डूइंग चैप्टर वन. वी हैव कंप्लीटेड चैप्टर एंड ऑल्सो वी हैव कंप्लीटेड बुक एक्सरसाइज ऑफ दिस चैप्टर. सो चिल्ड्रन, बिफोर स्टार्टिंग आवर नेक्स्ट चैप्टर, लेट अस रिवाइज वॉट वी डिड इन आवर प्रीवियस वीडियो. सो चिल्ड्रन, in our previous video, in chapter 1, we studied that computer is a machine. So children, we use different types of machines and all the machines do one or the other task. But computers are machines which can do lot of work. Computers make our work easy. The computers work very fast. Computers never get tired. And computers are faster than man. So children, in this chapter we studied that computers are made by man. We also studied that computers run on electricity. So children, as computer run on electricity, we can say computer is an electronic machine. So children, this is about introduction of computer. And in our next chapter, we are going to study about different parts of computer. So children, before understanding computer properly, we have to know about the different parts of computer and what are these parts and what is the importance of these parts in the computer, in performing any work using the computer. So let us understand, children. That is, let us start today's topic, that is chapter 2. Parts of computer. So children, here you can see in our chapter 2 we have different, this is chapter 2, parts of computer. So children, you can see on your screen, this is chapter 2, that is parts of computer. As you can see on the screen, this is parts of computer, chapter 2. Now children, topics covered: parts of a computer, function of computer parts, and the different parts: monitor, keyboard, CPU, mouse. So children, in this chapter we are going to read about parts of computer, functions of computer, monitor, keyboard, CPU, mouse. So these are the different parts of computer. So children, let us start the chapter. Hello friends, once again children, we meet Lappy. Now Lappy will be telling all about the parts of computer in this chapter. So Lappy says, children, hello friends, would you like to know more about computers? Let us start. So in first chapter we had done introduction part, and here we are going to study about different parts of computer. So parts of computer, children, just as our body has different parts, a computer also has different parts. So children, if you talk about a human body, you all know that there are different parts in our body. If you start from head to feet, children, you have different parts, and all these parts have one or the specific function to perform. So har ek part ka apna apna specific function hota hai. Eyes are for seeing, and nose is for smelling, ears are for hearing, hands are for writing, legs are for walking. So children, these parts are together perform many functions. So children, हमारे body में ये सारे parts important हैं, और ये सारे part एक या एक ना एक काम करते हैं, और इन सब को मिला करके हमारी पूरी body बनती है. In the same manner, similarly children, a computer also has different part. You can see here, this is the picture of parts of computer, children. Whenever you look at a computer, you will see at least these parts in the computer. So all together these parts are called computer system. So children, in the middle we have a screen like structure which is just like a television. This part of computer is called monitor. अगर आप बीच वाले main part को देखते हैं तो आप देख सकते हो, it is just like a television. ये एक
टेलीविजन की तरह दिखाई देता है एंड दिस पार्ट ऑफ द कंप्यूटर इज कॉल्ड मॉनिटर. यहाँ पे आप देख सकते हो दिस इज मॉनिटर. सो द स्पेलिंग ऑफ मॉनिटर इज MONITOR मॉनिटर. सो चिल्ड्रन दिस पार्ट ऑफ द कंप्यूटर इज टू डिस्प्ले एनीथिंग. जैसा कि आप जानते हो टीवी में हमें कोई भी चीज़ देखना है तो वो हमें टीवी के स्क्रीन पे दिखाई देता है और इसी तरह से जो भी काम हम करते हैं मॉनिटर पे वो हमें मॉनिटर पर ही डिस्प्ले होता है. तो मेन फंक्शन मॉनिटर का होता है टू डिस्प्ले एनीथिंग. देन चिल्ड्रन CPU is another part of computer. It is also known as brain of the computer. जैसे कि हमारे बॉडी में ब्रेन होता है, हमारे बॉडी में ब्रेन जो भी हम काम करते हैं हम ब्रेन के वजह से करते हैं. We get instructions from the brain and then perform the work or the task. अगर हमारे हाथ को ब्रेन इंस्ट्रक्शन नहीं देगा तो हमारा हाथ गर्म ठंडा कोई भी चीज़ छुएगा और उसे पता भी नहीं चलेगा, अपने आप को जला लेगा. तो जो भी हम सोचते हैं, समझते हैं, करते हैं, इट इज़ ओनली बिकॉज ऑफ ब्रेन. सो हमें इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव अ ब्रेन. सिमिलरली चिल्ड्रन इन द कंप्यूटर ऑल्सो CPU इज़ द मेन पार्ट ऑफ द कंप्यूटर, क्योंकि बिना CPU के कंप्यूटर वोंट बी एबल टू परफॉर्म इवन अ सिंगल टास्क. जो भी परफॉर्म काम करने का प्रोसेस होता है वो सारा CPU ही करता है. तो CPU इज़ वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द कंप्यूटर एंड इट इज़ जस्ट लाइक ह्यूमन ब्रेन. ये ह्यूमन ब्रेन की तरह होता है. जैसे ह्यूमन ब्रेन एक इम्पॉर्टेंट ऑर्गन है ह्यूमन बॉडी का, सिमिलरली CPU इज़ ऑल्सो वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द कंप्यूटर. एंड सेम एज ह्यूमन ब्रेन कंट्रोल्स द कंप्लीट बॉडी, CPU भी पूरे कंप्यूटर को कंट्रोल करता है. बिना CPU के कंप्यूटर एक भी काम नहीं कर सकता, क्योंकि CPU ही ऐसा पार्ट है विच डज ऑल द वर्क. उसके बाद चिल्ड्रन सेकेंड थर्ड पार्ट ऑफ द कंप्यूटर इज कीबोर्ड. कीबोर्ड इज़ अनदर इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द बॉडी बिकॉज इट इज़ यूज बाई द कंप्यूटर टू गिव इंस्ट्रक्शन. जैसे कि आप जानते हो कि कंप्यूटर इज़ मेड बाई मैन एंड इट कैनॉट परफॉर्म इवन अ सिंगल टास्क विदाउट गेटिंग इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम अस. तो जब तक हम इसे इंस्ट्रक्शन नहीं देंगे वो कोई भी काम नहीं कर सकता. तो जो कीबोर्ड है इट इज़ वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द कंप्यूटर एज इट इज़ यूज टू गिव इंस्ट्रक्शन. इसे हम इंस्ट्रक्शन देने के लिए यूज़ करते हैं. देन लास्ट वन इज चिल्ड्रन माउस. इट इज़ ऑल्सो वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द बॉडी, इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द कंप्यूटर एंड एज इट इज़ यूज टू पॉइंट समथिंग ऑन द स्क्रीन और मूव समथिंग ऑन द स्क्रीन और सेलेक्ट समथिंग ऑन द स्क्रीन. सो कुछ चीज़ें हैं जो हम माउस से ही कर सकते हैं. जैसे अगर हमको ड्राइंग और कलरिंग करना है तो वी कैन नॉट डू ड्राइंग एंड कलरिंग विदाउट कंप्यूटर. सो चिल्ड्रन आई होप यू ऑल मस्ट हैव सीन कंप्यूटर. आपने अगर आपके घर में नहीं है तो आपने स्कूल में देखा होगा या फिर आपने बुक में देखा होगा, और नहीं देखा है तो चलिए आपकी बुक के कंप्यूटर को देख के हम समझते हैं. सो दिस कंप्लीट सिस्टम या जो भी आपके पिक्चर में दिखाई दे रहा है दिस इज कॉल्ड कंप्यूटर. कंप्यूटर का मतलब है इट इज़ अ मशीन एंड इट इज़ अ मैन मेड मशीन. इट इज़ कंट्रोल्ड बाई मैन. ये पूरी तरह से मैन के कंट्रोल में होता है. अगर मैन इसको स्विच ऑन नहीं करेगा तो ये स्विच ऑन नहीं होगा. मैन इसे इंस्ट्रक्शंस नहीं देगा तो ये काम नहीं करेगा. तो इट इज़ जस्ट अ मशीन विच इज़ हैंडल्ड और कंट्रोल्ड बाई मैन. सो चिल्ड्रन कंप्यूटर इज़ वन ऑफ द वेरी essential invention of man or it is one of the great invention of man. Man का एक बहुत अच्छा invention है जिससे जो कि आज हमारी life बन गया है. So children if you agree with me, आप अगर मेरे साथ agree करते हो तो children we can say कि nowadays computer has become one of the part of our life, means one of the important part of our life. क्योंकि सुबह उठने से लेकर के रात को सोने तक हम बहुत सारे ऐसे काम करते हैं जिसमें हम कंप्यूटर्स का यूज़ करते हैं. तो बच्चों आपने अगर कंप्यूटर देखा है तो वेरी गुड, अगर नहीं देखा है तो लुक एट दिस पिक्चर एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड ईच पार्ट ऑफ कंप्यूटर. अभी तो हम पहले पहचानते हैं कंप्यूटर को पार्ट के पार्ट्स को, तो आप देख सकते हो एक बार फिर से आई एम शोइंग यू. सो चिल्ड्रन ये जो पूरा पार्ट होता है जो टीवी स्क्रीन की तरह दिखाई देता है इसे हम यूज़ करते हैं फॉर डिस्प्लेइंग एनीथिंग, किसी चीज़ को दिखाने के लिए. हम जो भी काम कंप्यूटर में करते हैं वो सारी चीज़ हमको इस स्क्रीन पे दिखाई देती है और इसे हम कहते हैं मॉनिटर. दिस पार्ट ऑफ द कंप्यूटर इज़ नोन एज मॉनिटर. सो चिल्ड्रन
जैसा कंप्यूटर टीवी का स्क्रीन होता है वैसा ही ये मॉनिटर भी होता है. तो जो मॉनिटर होता है इट रिजेंबल्स टेलीविजन स्क्रीन एंड द स्पेलिंग इज मॉनिटर MONITOR मॉनिटर. देन सेकेंड पार्ट ऑफ द कंप्यूटर इज चिल्ड्रन दिस इज अनदर इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द कंप्यूटर. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ अ कंप्यूटर चिल्ड्रन. जैसे कि हमारे दिमाग हमारे शरीर में दिमाग होता है ब्रेन होता है जो पूरी बॉडी को कंट्रोल करता है. अगर हमारा दिमाग काम ना करे तो हमको पता ही नहीं चलेगा हमें क्या छूना है क्या नहीं छूना है या फिर कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना है. हम चलते चलते गड्ढे में गिर जाएंगे हमें पता ही नहीं चलेगा. तो हमारा दिमाग हमें इंस्ट्रक्ट करता है कि अगर हम चल रहे होते हैं हम सामने गड्ढा आ जाता है तो हमारा दिमाग हमें कहता है कि स्टॉप अदरवाइज यू विल फॉल डाउन आप गिर जाओगे. तो यहाँ पे हमें सारे इंस्ट्रक्शंस हमारा दिमाग देता है एंड वी आर आर बॉडी इज़ कंट्रोल्ड बाय आर ब्रेन. हमारे हैंड का मूवमेंट हो लेग का मूवमेंट हो लिप का मूवमेंट हो चिल्ड्रन ऑल दीज मूवमेंट्स और ऑल दीज एक्टिविटीज़ आर कंट्रोल्ड बाय आर ब्रेन. हर चीज़ हमारा दिमाग हमारे बॉडी के हर मूवमेंट को दिमाग कंट्रोल करता है. सिमिलरली चिल्ड्रन All the things done in computer, all the processing done in computer. Processing का मतलब होता है किसी काम को पूरा करना. वो सारी चीज़ें कौन करता है? वो CPU करता है. So children, अगर आप CPU के बारे में सबसे बेस्ट चीज़ जानने का है कि जैसे हमारे दिमाग हमारे बॉडी में दिमाग होता है हमारी पूरी बॉडी के एक्टिविटी को कंट्रोल करता है इसी तरह कंप्यूटर का दिमाग CPU होता है. दैट इज़ व्हाई इट इज़ आल्सो नोन एज ब्रेन ऑफ कंप्यूटर. सो CPU का मतलब होता है सेंट्रल. सी फॉर सेंट्रल, पी फॉर प्रोसेसिंग, यू फॉर यूनिट. सो चिल्ड्रन दिस इज अनदर इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द कंप्यूटर. And then children, third part of the computer is keyboard. So children, you must be have seen keyboard. You must have used also. So this is another important part of the computer, which is used to give instructions to the computer. As we know, कि computer is a man-made device, children. जब तक हम उसे instruction नहीं देंगे, वो कोई भी काम नहीं कर पाएगा. तो keyboard से हम computer को instructions देते हैं. Then last and the smallest part of computer is children mouse. Why it is known as mouse children? As we know children, mouse look like a real mouse. The mouse which we have in our house. अगर हम आपने देखा होगा माउस जिसे हम हिंदी में चूहा कहते हैं वो भी एकदम इसी माउस की तरह होता है. तो क्योंकि ये माउस भी उस माउस की तरह ही होता है इसलिए इसका नाम माउस पड़ा है. एंड दिस पार्ट ऑफ द कंप्यूटर इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. इट इज़ ऑल्सो यूज टू गिव इंस्ट्रक्शंस टू द कंप्यूटर. हमें कोई इंस्ट्रक्शन देना है तो हम इस पार्ट को यूज़ करते हैं. और ये जो पार्ट है चिल्ड्रन स्क्रीन में हमें कोई चीज़ दिखाना है पॉइंट करना है मूव करना है सेलेक्ट करना है तो हम इस पार्ट कंप्यूटर पार्ट को यूज़ करते हैं विच इज़ नोन एज माउस. सो चिल्ड्रन दीज आर डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंप्यूटर. इट इज सेम एज वी हैव डिफरेंट पार्ट्स इन आर बॉडी चिल्ड्रन. वी हैव आईज नोज ईयर्स एंड देन हैंड और वी हैव लेग फीट आर्म्स. तो वैसे ही कंप्यूटर में अलग अलग पार्ट होते हैं एंड ऑल द पार्ट ऑफ आर बॉडी इज इक्वली इम्पॉर्टेंट. हमारे बॉडी में जितने भी पार्ट्स हैं सारे एक ही जैसे इम्पॉर्टेंट है. किसी भी बॉडी पार्ट के बिना हमारा नहीं चल सकता. और इसी तरह से कंप्यूटर के भी जो पार्ट्स हैं दे आर इक्वली इम्पॉर्टेंट एंड ऑल द इट कैन नॉट परफॉर्म इवन अ सिंगल टास्क विदाउट एनी ऑफ द बॉडी पार्ट्स. अगर इनमें से एक भी पार्ट इसके पास नहीं है तो ये कोई भी काम प्रॉपरली नहीं कर पाएगा कि या काम ही नहीं कर पाएगा. तो इसीलिए चिल्ड्रन यू कैन सी हियर अ कंप्यूटर हैज़ फोर मेन पार्ट्स. अभी मैंने आपको जिस मेन पार्ट के बारे में बताया दीज आर फोर मेन पार्ट्स चिल्ड्रन. दीज पार्ट्स टुगेदर हेल्प अ कंप्यूटर सिस्टम टू वर्क. अभी मैंने बताया इन सभी पार्ट्स को मिला करके बनता है कंप्यूटर सिस्टम. सो देर इज़ अ वर्ड कॉल्ड कंप्यूटर सिस्टम. जैसे कि हमारे बॉडी के पूरे बॉडी के एक्टिविटी को हम बॉडी सिस्टम कहते हैं. पूरे बॉडी में जो एक्टिविटी होता है उसको हम बॉडी सिस्टम कहते हैं. इसी तरह कंप्यूटर का भी ये पूरा जो पार्ट है सबको मिला करके हम इसे कंप्यूटर सिस्टम कहते हैं. एंड कंप्यूटर सिस्टम पूरा एक साथ ही वर्क करेगा. इनमें से एक भी अगर एक भी पार्ट नहीं है तो इट वोंट बी एबल टू डू एनी वर्क. सो चिल्ड्रन दीज आर द थिंग्स अबाउट विच वी आर गोइंग टू रीड
in detail in this chapter. So children, a computer has four main parts. Computer में four main parts होते हैं. These parts together help a computer system to perform work. ये एक साथ होकर के computer system बन करके ही किसी भी काम को perform करते हैं. So let us see children. So next topic is function of computer parts. तो अभी तक हमने जाना कि what are the different parts of computer. Now we are going to read about the function of these parts and how these parts are important in computer system. So children, let us talk about the different parts of computer. And here the computer parts itself are going to tell about themselves. So ye jo jitne bhi hamare computer ke parts hai jiske bare mein abhi humne discuss kiya, they themselves will tell about themselves. Ye khud hame apne bare mein batayenge. So children, Lappy says, who are you? Now you will learn about the functions of different computer parts. These parts will tell you about their functions themselves. And Lappy says, who are you? So Lappy asks the first part of the computer, who are you? Now it says I am a monitor. I look like a television screen. I display everything that you do on a computer. So children, just now I told you the monitor part of a computer is just like a television. It resembles a television. ये television को resemble करता है. तो आप देख सकते हो यहाँ पे कि I am monitor. अभी पूछा ना, अभी Lappy ने पूछा who are you? So this part of the computer replies, I am a monitor. मैं कौन हूँ? मैं monitor हूँ. I look like अ टेलीविजन. मैं कैसा दिखता हूँ? मैं टेलीविजन की तरह दिखता हूँ. आई डिस्प्ले एवरीथिंग दैट यू डू ऑन अ कंप्यूटर. आई टोल्ड दिस लाइन ऑल्सो, आई टोल्ड यू कि दिस पार्ट ऑफ द कंप्यूटर डिस्प्ले का मतलब होता है टू शो, दिखाना. डिस्प्लेज ऑल दैट वी डू ऑन द कंप्यूटर. हम कंप्यूटर से जो भी कर रहे होते हैं वो सारी चीज़ें ये पार्ट कंप्यूटर का हमें दिखाता है. सो चिल्ड्रन, आई एम अ मॉनिटर. This part says I am a monitor. I look like a television screen. मैं कैसा दिखता हूँ? मैं computer screen की तरह दिखता हूँ. I display everything that you do on a computer. मैं वो सारी चीज़ें display करना to show, मैं दिखाता हूँ. मैं वो सारी चीज़ें दिखाता हूँ जो कि आप computer पे करते हो. सो चिल्ड्रन, अगर आप कुछ भी कंप्यूटर पे कर रहे होते हो तो स्क्रीन पे या मॉनिटर पे हमें वो डिस्प्ले होता है या हमें दिखाई देता है. सो चिल्ड्रन, इन दिस वे वी अंडरस्टूड कि हाउ अ कंप्यूटर लुक्स एंड व्हाट इज़ द मेन फंक्शन ऑफ कंप्यूटर. सो कंप्यूटर लुक लाइक अ टेलीविजन स्क्रीन. वो टेलीविजन स्क्रीन की तरह दिखता है. एंड इट डिस्प्लेज, वो हमें करता क्या है? वो हमें वो सारी चीज़ें दिखाता है जो हम कंप्यूटर से करते हैं. अ मॉनिटर इज़ यूज टू डिस्प्ले ड्राइंग्स, वर्ड्स, गेम्स, कार्टून्स एट्सेट्रा. सो चिल्ड्रन, मॉनिटर का काम होता है कि इफ़ यू आर डूइंग ड्राइंग, इट विल डिस्प्ले ड्राइंग ऑन द स्क्रीन. इफ़ यू आर राइटिंग एनीथिंग चिल्ड्रन, इट विल बी shown on the displayed on the screen. If you are watching a cartoon, that will also be displayed on the screen. If you are drawing a picture, that will also be displayed on the screen. उसके अलावा अगर आप game खेल रहे होते हैं तो वो भी आपको computer monitor पे दिखाई देता है. So children, this is monitor. So let us once again see. Children, our next part of the computer is keyboard. As we know children, keyboard is one of the part of computer which is used to give instructions. So here Lappy asks, who are you? Lappy asks to the keyboard, who are you? Now let us see. Keyboard says, I am a keyboard. I have small buttons called keys. मेरे पास छोटे buttons होते हैं जिसे हम keys कहते हैं. I am used to type words or numbers on the computer. So children, this is second part of the computer. It is another important part of the computer. Or yahan pe jaisa ki maine bola, computer itself is telling about himself. So sabse pehle hum picture dekh sakte hain. The picture which is displayed here children on your screen, this is called keyboard. Is picture ko hum kya kehte hain? Hum ise keyboard kehte hain. So this picture is known as keyboard.
अगर आपने देखा होगा कीबोर्ड, तो आप देख सकते हैं इसमें छोटे छोटे बहुत सारे कीज़ होते हैं, बटन्स होते हैं, जिसको हम कीज़ कहते हैं. द स्मॉल बटन्स प्रेजेंट ऑन द कीबोर्ड इज कॉल्ड कीज़. सो चिल्ड्रन लेट अस सी द स्पेलिंग ऑफ कीबोर्ड. KEYBOARD बोर्ड. सो एज द स्पेलिंग इज बिग, यू कैन स्प्लिट द स्पेलिंग इंटू टू पार्ट्स. पहले आप KEY की याद करेंगे, इसके बाद BOARD बोर्ड याद करेंगे. सो चिल्ड्रन इफ यू कैन सी लुक एट द पिक्चर, देर इज अ पिक्चर. दिस पिक्चर इज अ पिक्चर ऑफ अ कीबोर्ड. ये कीबोर्ड का पिक्चर है. आप इस पर छोटे छोटे बटन्स देख सकते हैं. देर आर स्मॉल बटन्स प्रेजेंट ऑन दीज इन द कीबोर्ड चिल्ड्रन. दीज स्मॉल बटन्स आर कॉल्ड कीज. हम इसे कीज कहते हैं. तो ये कीबोर्ड का पिक्चर है. द पिक्चर विच यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन इज द पिक्चर ऑफ अ कीबोर्ड. एंड आई हैव स्मॉल बटन्स कॉल्ड कीज. कीबोर्ड से इज कि आई एम कीबोर्ड एंड आई हैव स्मॉल बटन्स. छोटे छोटे बटन्स हैं मेरे पास, जिसको हम कीज बोलते हैं. एंड द स्पेलिंग ऑफ कीज आर चिल्ड्रन KEYS कीज. एज यू नो चिल्ड्रन, वी कैन टाइप ऑन द कंप्यूटर बाई प्रेसिंग दीज बटन्स. अगर हमें वर्ड्स या नंबर्स टाइप करना है तो वी विल प्रेस दीज बटन्स एंड टाइप. तो चिल्ड्रन दिस इज अनदर इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द कंप्यूटर. नाउ चिल्ड्रन, थर्ड पार्ट ऑफ द कंप्यूटर इज CPU. एज आई टोल्ड यू चिल्ड्रन, CPU विल इट्सेल्फ टेल अबाउट इट्सेल्फ. सो हु आर यू चिल्ड्रन, लैपी आस्क्स हु आर यू. कंप्यूटर CPU सेज आई एम अ CPU. मैं कौन हूँ? CPU हूँ. विच स्टैंड्स फॉर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट. CPU स्टैंड्स फॉर सी फॉर सेंट्रल, पी फॉर प्रोसेसिंग एंड यू फॉर यूनिट. आई एम द ब्रेन ऑफ अ कंप्यूटर. आई टोल्ड यू चिल्ड्रन, कंप्लीट कंप्यूटर सिस्टम इज कंट्रोल्ड बाई द CPU. दैट इज़ वाई इट इज़ ऑल्सो नोन एज ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर. सेम एज आर ब्रेन इज कंट्रोल्स आर बॉडी, दिस CPU कंट्रोल्स द कंप्यूटर. आई कंट्रोल ऑल द पार्ट्स ऑफ द कंप्यूटर. आई डू ऑल टाइप्स ऑफ कैलकुलेशन. वो पूरे कंप्यूटर पार्ट्स को कंट्रोल करता है एंड इट डज ऑल टाइप्स ऑफ कैलकुलेशन. वे किसी भी तरह का कैलकुलेशन कर सकता है. सो चिल्ड्रन दिस इज अबाउट CPU. एज यू कैन सी इन द पिक्चर, CPU इज जस्ट लाइक अ बॉक्स एंड दिस CPU इज used for doing any kind of process on computer. Whatever processing is done on the computer is done using this CPU. That is why it is known as C for central, P for processing and U for unit. I am the brain of a computer. So children, I am the brain of a computer. That means ki jo CPU hai, it controls all the functioning of the computer, yeah, all the parts of a computer. I control all the parts of the computer. I do all types of calculation. हम सबको control भी करते हैं और हम हर तरह के calculations भी करते हैं. So children, this is fourth part of the computer. Fourth part of the computer is mouse, children. Mouse is another important part of the computer. Because children, it is used for pointing, selecting, moving any object on the computer screen or the monitor. So children, you can see there is a picture of a small mouse. ये माउस वही है जो आप अपने घरों में देख सकते हो. तो आपके घर में जो माउस होता है, इट इज़ द पिक्चर ऑफ दैट माउस ओनली. वाई दिस पिक्चर इज शोन हियर? बिकॉज द माउस, द डिवाइस माउस ऑल्सो लुक्स लाइक अ और ऑल्सो रिजेंबल्स अ माउस. दैट इज़ वाई इसका नाम पड़ा है माउस, क्योंकि इसका शेप जो होता है वो हमारे ओरिजिनल माउस जो हमारे घरों में पाया जाता है उसकी तरह होता है, इसलिए हम इसको माउस कहते हैं. तो बिकॉज ऑफ इट्स शेप चिल्ड्रन, इट इज़ नोन एज माउस. हु आर यू? नाउ लैपी आस्क्स हु आर यू. यू लुक लाइक अ क्रीपी माउस. लैपी सेज यू लुक लाइक अ क्रीपी माउस. एज यू नो, माउस क्रीप्स ऑन द ग्राउंड चिल्ड्रन. सो इट इज ही लैपी सेज यू लुक लाइक अ क्रीपी माउस. उप्स चिल्ड्रन, but oops, do not compare me with mouse in your house. This mouse says, oops, do not compare me with the mouse in your house.
दैट ईट्स वेरी ईट्स योर फूड एंड स्पॉइल्स थिंग्स. सो ये जो माउस है ही गेट्स इरिटेटेड और ये गुस्सा हो जाता है और बोलता है कि डोंट कंपेयर मी विद द माउस. आप किसी की भी कंपैरिजन किसी से करते हो तो उसे अच्छा नहीं लगता, ठीक है, और वो भी ऐसे माउस की जो कि पूरे हमारे खाने को खा जाता है और उसे ख़राब कर देता है. तो कोई भी ऐसी चीज़ से अपने आप को कंपेयर करना नहीं पसंद करता. एंड दिस माउस इज़ फार मोर बेटर देन दैट माउस, क्योंकि उस माउस से तो हम परेशान हो जाते हैं लेकिन ये माउस हमारे काफ़ी हेल्प करता है. सो द माउस सेज आई एम अ कंप्यूटर माउस, मुझे डोंट कॉल मी और डोंट कंपेयर विद मी विद दैट माउस, आई एम अ कंप्यूटर माउस. आई हैव टू बटन्स, एज वी नो चिल्ड्रन इस माउस के ऊपर दो बटन्स होते हैं एंड अ स्मॉल स्क्रॉल व्हील होता है, एक छोटा सा स्क्रॉल व्हील होता है, जो हमारे खिलौने का जो व्हील होता है ना, आपने कार वार में जो व्हील देखा होगा उसमें जैसा व्हील होता है उसी तरह का ये व्हील होता है. आई हेल्प यू ड्रॉ पेंट एंड प्ले गेम्स, मैं आपको ड्रॉ करने में हेल्प करता हूँ, पेंट करने में हेल्प करता हूँ और गेम्स प्ले करने में हेल्प करता हूँ. आई एम यूज टू मूव द माउस पॉइंटर ऑन द स्क्रीन. सो चिल्ड्रन एज यू कैन सी हियर इन दिस पिक्चर, चिल्ड्रन आप ऊपर पिक्चर माउस के पिक्चर में यू कैन सी, यहाँ पे जो माउस का पिक्चर है आप इसमें देख सकते हो, वी हैव टू बटन्स, यहाँ पे देर इज दिस बटन एंड दिस बटन एंड इन बिटवीन दीज टू बटन्स चिल्ड्रन वी हैव अ स्क्रॉल व्हील, एक स्क्रॉल व्हील है. इस स्क्रॉल व्हील को हम इसे स्क्रॉल व्हील कहते हैं क्योंकि वी यूज दिस व्हील फॉर स्क्रॉलिंग द स्क्रीन. हमें स्क्रीन स्क्रॉल करना हो या फिर हमें स्क्रीन को ऊपर नीचे करना हो या टेक्स्ट को ऊपर नीचे करना है तो हम इस व्हील का यूज़ करते हैं. उसके बाद सो वी हैव टू बटन्स ऑन द माउस एंड अ स्क्रॉल व्हील. सो चिल्ड्रन दिस माउस आर समटाइम्स वायरलेस और समटाइम्स देर इज़ अ वायर विच इज़ यूज टू अटैच द माउस विथ कंप्यूटर. ये आप वायर यहाँ पे देख सकते हो, ये एक वायर है, इस वायर को यूज़ करके हम इसे कंप्यूटर से अटैच करते हैं. बट नाउअडेज वी आर हैविंग अनदर टाइप ऑफ माउस विच इज़ वायरलेस, जिसमें वो बिना वायर के भी कंप्यूटर से वो से वर्क करता है या कोऑर्डिनेट करता है. सो चिल्ड्रन दीज आर द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंप्यूटर. नाउ वॉट आर द डिफरेंट फंक्शंस ऑफ अ माउस चिल्ड्रन, यू कैन सी आई एम अ माउस पॉइंटर, आई हैव टू बटन्स एंड अ स्क्रॉल व्हील, आई हेल्प यू ड्रॉ पेंट एंड प्ले गेम्स, आई एम यूज टू मूव द माउस पॉइंटर ऑन द स्क्रीन. सो चिल्ड्रन आपने माउस पॉइंटर देखा होगा, वेन एवर यू यूज द कंप्यूटर यू मस्ट हैव सीन दिस पॉइंटर ऑन द स्क्रीन, इसे हम माउस पॉइंटर कहते हैं. द एरो यू सी ऑन द मॉनिटर स्क्रीन इज कॉल्ड माउस पॉइंटर. इसको यूज़ करके हम किसी भी चीज़ को शो करते हैं, किसी भी चीज़ को पॉइंट करते हैं, इसीलिए हम इसको माउस पॉइंटर कहते हैं. सो दिस पॉइंटर इज कंट्रोल्ड बाई माउस, ये जो माउस पॉइंटर होता है ये. चिल्ड्रन टिल नाउ वी हैव स्टडीड अबाउट फोर पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर, दीज पार्ट्स आर चिल्ड्रन. First part was monitor, this is monitor which look like a television. This monitor resembles television screen or look like a television. So children, it is used to display things that you do on a computer. हम जो भी काम करते हैं उसको हम monitor पे देख सकते हैं. It is displayed by the monitor. Then children, second part of the computer is keyboard. As we know, keyboard is another important part of the computer. Keyboard has different small buttons. These small buttons are called keys. Now, I am used to type words, numbers on the computer. Using these keyboards, children, you can type words or numbers. Now, third part of the computer is CPU. As you know, children, CPU is another important part of the computer. As you know, CPU is also known as Central Processing Unit, or CPU stands for Central Processing Unit. I am the brain of a computer. I control all the parts of a computer. I do all types of calculation. जैसे कि हमारा body is controlled by the brain, similarly CPU controls different parts of the computer. Then children, this is mouse. As we know, mouse is another important part of the computer which is used to
hold, move or select anything on the computer screen. It is also used for drawing and coloring. Children, you cannot draw or color on computer if you don't have mouse. So mouse is a part of computer which is used for drawing and coloring. And children, this symbol is known as mouse pointer. This is known as mouse pointer. As you can see a screen displayed on the monitor, children, this arrow is controlled by the mouse. That is why it is known as mouse pointer. If you move the mouse, you can see this mouse pointer also moving on the screen. So children, this is all for today's class. We have gone through the chapter once. Tomorrow we will read once again the same chapter and then we will do the exercises. So children, go through the chapter, learn difficult spellings and come with your doubts in our online classes. Till that time, children, thank you. We will meet once again in our next video. Children, stay at home, take care of yourself, have healthy food, do some exercises, do some body activities to keep yourself fit and healthy. Thank you.